ये है इजिप्शियन प्लोवर, जिसको खतरनाक मगरमच्छ का दोस्त माना जाता है, जो अफ्रीका में पाए जाने वाले दुनिया की सबसे साहसी और छोटी चिड़िया है। यह मगरमच्छों के साथ बहुत करीबी और अनोखा रिश्ता रखने के लिए जाना जाता है, क्योंकि ये चिड़िया मगरमच्छ के खुले मुंह के अंदर जाकर उनके दांतों में फंसे मांस को निकाल कर खाती है, जिससे इसे पेट भर खाना मिल जाता है। और मगरमच्छ भी इन्हें कुछ नहीं करते, क्योंकि उनकी भी दांतों की सफाई हो जाती है। अगर आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए।